दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कर्टन रोड के लिए जब भी हम डबल ब्रैकेट या डबल रोड लगाते हो आप कैसे लगा सकते हो। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे लगी हुई है, यहाँ पे देख सकते हैं आपकी डबल ब्रैकेट्स आ गई है दोस्तों। ये आपकी डबल ब्रैकेट्स आ गई है, एक स्पॉट आपको यहाँ पे दे दिया, एक आपका ये सेंटर पे है और एक इस एंड पे दिया हुआ है। या ऐसे आपका ये रोड लग जाएगा दोस्तों। आप कुछ इस तरह लगा सकते हैं।